अस्सलाम वालेकुम। ठीक ठाक फ्रेंड्स, सब भाई कैसे हो? ठीक ठाक यार। तो आज आप सबको ये मशीन का तरीका दिखाता हूँ कि बाइक सर्विस करता हूँ, इसका तरीका आप सब लोग की सिखाता हूँ। तो आज वो वीडियो देखो हमारे साथ। सबसे पहले इसका सीटिंग है, ठीक है। उसके बाद जो है चलाने का सब वीडियो दिखाता हूँ आप सबको। तो आज देखिए इसका सारा सामान है, ये सिंपल सा तरीका है। ऐसे करके उसके बाद ये भी सिंपल सा, ये भी है, ये दूसरा भी है, लेकिन इसका प्रेशर बहुत ज़्यादा है तो ये नाम जो है ठीक है। सिंपल तरीके है, ऐसे करो। ये वाला यहाँ से लगा लीजिए, ठीक है। स्पेशल टिप्स मेरा मंगवाया है, ये देखिए रेडियल एथली, ये देखिए। तो इससे यहाँ इस साइड पे लगाए, ठीक है। इसको कैसे करना है देख। हाँ, ये दो चीज़ें, एक जाग के लिए और ये दूसरा पानी के लिए। पानी का प्रेशर बहुत तेज है इसका। तो आज हम देखते हैं जाग के लिए सेशन बनाएंगे। देखो ये ऐसे करेंगे, इसके यहाँ रखेंगे तो ये जाग ऑटोमेटिकली अंदर करेंगे, ठीक है। तो आज हम देखते हैं सिंपल पानी का प्रेशर है, पानी का। और जाग वाली ये देखो